हाय फ्रेंड्स, ये पेट्रोल हुंडई एसेंट मिसफायरिंग और पिकअप प्रॉब्लम है। अभी देखेंगे इसका क्या होता है। गाड़ी भाग रहा है, एकदम स्टॉप हो रहा है। देखो हो गया, स्टॉप हो गया, पूरा गाड़ी स्टॉप हो गया। हाँ, फिर से लिया। एक्सीलेटर पे पैर है मेरा, गाड़ी पिकअप नहीं है, चिल्ला रहा है। देखो भागना नहीं, पिकअप नहीं, फुल डाउन हो गए। अभी इसको देखेंगे, गैरेज पे लेके जाके पूरा इसको अच्छा से रेडी कर देंगे। कस्टमर बहुत दूर से आया है। देखो फिर से पिकअप डाउन, हाँ फिर से ले लिया। देखो मेरा पैर इधर लग गई है, अब फिर से पिकअप डाउन हो रहा है। देखो फिर से पिकअप डाउन, थर्ड गियर पे जाता नहीं गाड़ी। देखो ये अपना गैरेज है। अभी गाड़ी स्टार्ट पे है। रुके हुए जगह पे बराबर रेज होता है, थोड़ा मिसिंग है रेजिंग के टाइम पे। देखेंगे इसका पेट्रोल का लफड़ा है, स्क्रीन से चेक करके पूरा वीडियो बना के डालूंगा।